बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह जी बहुत ही प्यारा नवाब हीरा ले आंदा। गां 10 दिन तो बाद बच्चे दे सी जी। बहुत प्यारा माशाल्लाह दाना जी। अल्लाह पाक इसकी ज़िंदगी करे। चला फिरा के चेक कराने तो जी जानवर दी माशाल्लाह लमाई चेक करो जी, और जानवर दा माशाल्लाह हुसन चेक करो, और जानवर दी माशाल्लाह लमाई और बरीक बिल्कुल बरीक चमड़ी दा माशाल्लाह जानवर है जी। बहुत प्यारा माशाल्लाह जानवर है जी। अल्लाह पाक इसकी ज़िंदगी करे। और मुठ वाला पूरा थन लगो है माशाल्लाह। बहुत प्यारी चीज़ है। देखो जी चेक करो माशाल्लाह। साडा नंबर रबता 0300 796 87 15, जिला सरगोदा, तहसील बुलवाल, साला मिनट चाहिए लगता जी माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह जी खुरम डेयरी फार्म के नवे जानवर ले आंदे। बहुत ही आला क्वालिटी के माशाल्लाह जानवर हैं जी। तीनों गावां माशाल्लाह वड्डियां जी, और एक गां सूई हुई, दो गावां माशाल्लाह गबड़ा, और पहला वैड़ा माशाल्लाह जी। दूसरा वारा क्वालिटी चेक करो जी। गावां दे माशाल्लाह चेहरे चेक करो।